दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं श्वास यानी दमा यानी अस्थमा, उसकी एक बहुत ही कारगर और बहुत ही अच्छी दवा, जिसके इस्तेमाल से आपका अस्थमा या सांस से संबंधित जो भी बीमारी है वो छूमंतर हो जाएगी सिर्फ एक इसके इस्तेमाल से। ये जो आप देख रहे हैं कटोरी के अंदर, यह है जावित्री, जो मसाले में यानी स्पाइसेस में इस्तेमाल की जाती है। सभी लोगों के घर में किचन में ये होती है मौजूद, क्योंकि मसाले में पड़ती है और मसाले में इसका इस्तेमाल होता है खाने का टेस्ट बढ़ाने के लिए। ये मसाला होने के साथ साथ इसके मेडिसिनल प्रॉपर्टीज इसके अंदर बहुत सारी होती हैं, जिनमें से इसके गुण तो बहुत हैं और बहुत सारे इसके फायदे भी हैं, लेकिन उनमें से एक ये भी है कि इससे श्वास या दमे से रिलेटेड श्वास संबंधी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं इसके द्वारा खत्म की जा सकती है। इसके लिए आपको करना यह है कि इसके लिए जावित्री है, इसको आप इतनी मात्रा में पान में रखकर खाने से सांस से रिलेटेड श्वास रोग, दमा ये ठीक हो जाती है। पान का पत्ता, जो पान खाते हैं वही वाला पान का पत्ता होता है, उसमें आप रखें। बनारसी पान हो तो बेस्ट है, उसमें आप रखें। सादा पान लगवाएं और उसके अंदर इसको भी रख लें और धीरे धीरे चबा कर उसका जूस पी लें, उसको खा लें। सांस से संबंधित जितनी भी प्रॉब्लम है इससे दूर हो जाएंगी। इसमें एक काम और हो सकता है। दूसरा उपाय यह है, श्वास रोग में जावित्री के 2-3 पत्ते तांबुल में रखकर खाने से बहुत लाभ मिलता है। दोस्तों, तांबुल भी मार्केट में मिलता है और उसी के साथ आप इसको 2 से 3 पत्तियां लें और उसके साथ मिलाकर चबाएं, खाएं और उसको पूरी तरह से निगल जाएं। धीरे धीरे चूसते और चबाते उसको पूरी तरह निगल जाएं। इससे श्वास में और दमे के रोग में काफी फायदा मिलता है और कुछ दिन तक इस्तेमाल करने से वो जड़ से खत्म हो सकता है। दोस्तों, हमारा यह नुस्खा और वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।